अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम लोग जा रहे हैं बैक विद अनदर व्लॉग और हम लोग अब जा रहे हैं शीज़ पार्क, जो कि मसाफ़ी एंड शारजा बॉर्डर पे लगता है। इट इज़ इन मसाफ़ी ओनली बट द लोकेशन कुड बी अ शारजा बॉर्डर। let me show you this cheese rest area. This is so good, but if you are coming in the winter season and in the night, it will look so good because the only thing you had a light, LED lights, and the fruit market you had, in that you have a seating area even. तो बहुत अच्छा है, खूबसूरत है। तो हम लोग अब आ गए हैं शीज़ पार्क। अब ये एंट्रेंस में है, हम लोग अंदर जाना है, टिकट्स लेना है। तो मेरे हस्बैंड गए हैं कार पार्किंग के लिए। मैं अब फैमिली के साथ आई हूँ, कुछ हमारे रिलेटिव्स हैं। तो या लुक एट दिस, पार्किंग तो फुल है। एक्चुअली हम लोग आए फ्राइडे के दिन, तो इसीलिए ज़्यादा पार्किंग नहीं है। एंड वी आर इन, दिस इज़ द BBQ एरिया माउंटेन। तो लेट्स, मैं बेडशीट बिछा रही हूँ अब, सब ताकि बैठ जाए। Oh, to look at this flower. Oh my god, this is so good, mashallah. And this cat. I love cats. तो मैं इसको डर डर के सहला रही हूँ। I don't know. ये रहा प्ले जोन गाइस। तो अभी तो ज़्यादा क्राउड नहीं है यहाँ पर, बिकॉज धूप है ना, इसलिए। सब स्लाइड्स है, तमाम चीज़ें हैं जो आप लोग सब इंजॉय कर सकते हैं इधर। This is the view. The view of this cheese park is so good actually. You can even you have a seating area. फ्रेश घास है, ग्रीनरी है, माशाल्लाह से बहुत अच्छा लग रहा है, सुकून दिख रहा। तो ये है छोटा सा लेक पाउंड की तरह, जहाँ पर छोटा सा पानी है थोड़ा सा, और यहाँ पर मार्बल्स है थोड़े से। ये ईद है ना, रिसेंटली ईद गई है, तो ईद मुबारक का पोस्टर है, ये फ्लेक्सीज लगाते हैं यहाँ पर। और ये आई विल शो यू द मेन थिंग। नाउ वी आर गोइंग टू अ वाटरफॉल। दिस इज सुपर ब्यूटीफुल। जो माउंटेन्स में से पानी गिर रहा है ना, बहुत प्यारा लग रहा है ये व्यू एक्चुअली। यू कैन लुक एट दिस, माशाल्लाह। हाँ, अभी लेना है फ़ोटोज़, धूप तो भी कम है। ये है पहाड़ पे चढ़े बाद में द व्यू इज़ माशाल्लाह। दिस इज़ द ओनली द मेन थिंग ऑफ दिस पार्क, यू कैन सी गाइस। ये सब चीज़ें हैं, ये आप तो देख सकते हो कितना छोटा लग रहा है ना। ऊपर आपको, ऊपर हिल पे पूरा एट द लास्ट स्टेयर्स पर चढ़े तो ये लगता है। एंड दिस इज सम glitches which I have clicked, and this is the board where you have everything you can see here. Even you have barbecue in this place. Finally we are going to the home office guys.